हम निकल जाते हैं पीसी वाले की तरफ, और ये पीसीबी वाले की तरफ पहुँचने वाले हैं। और ये रहा पीसीबी वाले भैया का दुकान। फिर हम अंदर जाते हैं और देखते हैं भैया ने बना के रखी है कि नहीं पीसीबी। अंदर जाने के बाद देखे भैया को बोले एक बार चेक करा दो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि फिर आना जाना तो हमें बहुत भारी पड़ेगा और कस्टमर को भी नहीं रुका सकते। इसलिए भैया लगे वायर जोड़ने, और जोड़ के लगे हमें दिखाने कि मतलब हमारा भी संतुष्टि हो जाए। और ये लेके आए हम कस्टमर के घर पे लाने के बाद लगे फटाफट लगाने, और लगाने के बाद देखिए मशीन हो गई चालू। ये क्रोमा की मशीन है जो टाटा कंपनी की है।